आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के सामने 3 एक्यूप्रेशर पॉइंट कफ के लिए। जिनको भी कफ की बहुत प्रॉब्लम है उनको ये वाली एक्यूप्रेशर पॉइंट इंस्टेंट रिलीफ देंगे। और इसको आप 30 सेकेंड दिन में 2 से 3 बार कर सकते हो। बहुत ही पावरफुल है। तो इसको स्टार्ट करती है। पहला पॉइंट आएगा हमारे गले में, इस जगह पे जहाँ पे आपको डिप्रेशन फील होगा, गड्ढा जैसा फील होगा आपको। यहाँ पे हल्का हल्का मूवमेंट कराना है क्लॉकवाइज, या फिर आप इसको प्रेस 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 कर सकते हैं। ज़ोर से नहीं करना है आपको, बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता करना है। दूसरा पॉइंट आएगा हमारे इस जगह पे, बोन के नीचे में। ये CV22 है, ये किडनी का 27 नंबर का पॉइंट है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हो और 4 उंगली से इस प्रकार टैप भी कर सकते हैं। इसके बाद आगे में आएगा यहाँ पे, यहाँ LU1 है, इस जगह पे मसाज कर सकते हैं। तो पहला पॉइंट हमारा इस जगह है, बहुत आराम से करना है, धीरे धीरे। दूसरा पॉइंट और तीसरा पॉइंट हमारा इस जगह पे। इसको दिन में 2 से 3 बार आप कर सकते हो, कफ के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद में आप यहाँ पे मसाज कीजिए, इस एरिया की मसाज कीजिए। आपके पास में ऐसी टूल होगी तो आप यहाँ पे ऐसे मसाज करें। इससे आपको कफ में बहुत आराम मिलेगा। बच्चों के कर रहे हैं तो बच्चों को बहुत आराम आराम से धीरे से करें। अगर आपके पास में ये नहीं है तो आप हाथ से ऐसे मसाज करें, डीप सॉफ्ट ऐसे करें। प्रेस रिलीज अप एंड डाउन, इस जगह पे मसाज करें, दोनों ही हाथों के अंगूठे के नीचे। यहाँ पे आप चाहें तो मेथी पट्टी लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास में मैग्नेट है तो मैग्नेट भी अप्लाई कर सकते हैं। नहीं तो ये जो 3 पॉइंट मैंने आपको बताए हैं उसको तो आप अप्लाई कीजिए और पूरा फ़ायदा लीजिए। बच्चों को करेंगे, बहुत आराम से यहाँ पे मसाज कीजिए। मस्टर्ड ऑयल ले लीजिए, मस्टर्ड ऑयल से भी मसाज कर सकते हैं बच्चों की यहाँ पे। तो उनको जो कफ की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा म्यूकस बन गया है, छाती में कंजेशन हो गया है, उसमें उनको रिलीफ मिलेगा। तो आई होप आज की वीडियो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगी, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए जिससे कि उन लोगों को भी ये फ़ायदा हो। और इसको सभी लोग कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जिनको प्रॉब्लम नहीं है वो प्रिवेंशन के तौर पर भी इसको कर सकते हैं।